Hello guys, hope you like our videos. And if you like our videos, subscribe our channel and press the like and share button. In this video, we are going to do MCQs of chapter number 4, Linear Equations in Two Variables, part 2. Question number 1. The linear equation 2x minus 5y equals to 7 has a unique solution, two solutions, infinitely many solutions or no solution. हमारे पास linear equation दे रखी है 2x minus 5y equals to 7. अगर हम इसमें x को 0 fit out करते हैं तो हमारे पास ये बन जाएगा 0 minus 5y equals to 7 और यहाँ पे हमारे पास y की value आ जाएगी minus 7 upon 5. अगर हम इसमें x को 1 fit out करते हैं तो हमारे पास बन जाएगा 2 into 1 is 2 minus 5y equals to 7. So, ये बन गया minus 5y is equals to 7 minus 2 which is equals to 5. तो ultimately y की value आ गई 5 upon minus 5 that is equals to minus 1. अगर हम x को 2 fit out करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास बन जाएगा 2 into 2 4 minus 5y equals to 7. तो यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट लाइन में बन जाएगा 7 minus 4 which is equals to 3 and y is equals to minus 3 upon 5. तो 3 solutions तो हमने वैसे ही निकाल लिए. अब जैसे जैसे हम x की value fit out करते जाएंगे हमारे पास y की value आती जाएगी. That means इसके infinitely many solutions हैं. Option number C जो है वो correct है. Question number 2. Which of the following line is parallel to y-axis? इसमें से कौन सी लाइन है जो y-axis के parallel होएगी? जो भी लाइन y-axis के parallel होएगी वो सिर्फ x की फॉर्म की होएगी. तो यहाँ पे तो फर्स्ट में है x plus y equals to 3, ये तो नहीं हो सकती है. Then the second one is 3x minus y is equals to 2, ये भी नहीं हो सकती है. हमारे पास ये जो थर्ड इक्वेशन है वो है 4x minus 3 is equals to x plus 1. तो ये बन गया 4x minus x which is equals to 1 plus 3. तो इसको sort out करने पे हमारे पास बन गया 3x equals to 4. So हमारे पास ultimately बन गया x is equals to 4 by 3. कोई भी लाइन जो parallel to y axis होएगी उसमें जो y का coefficient होएगा वो 0 होएगा. So that means option number C जो है हमें वो fit बैठ रही है. C is the correct one. Question number 3. If 2, 0 is a solution of the linear equation 2x plus 3y is equals to k, then value of k is, वो कहता है जो 2, 0 है, वो solution है of linear equation 2x plus 3y equals to k. That means ये point is linear equation number 1 को satisfy करेगा. So यहाँ पे first equation में जब हमने 2 और 0 fit out करे, तो बन गया 2 into 2 plus 3 into 0 is equals to k. तो ये तो बन गया 4 plus 0 is equals to k. और यहाँ पे बन गई k की value is equals to 4. Option number A is the right one. Question number 4. Any solution of the linear equation 2x plus 0y plus 9 equals to 0 in two variables is of the form. हमारे पास जो linear equation दे रखी है वो है 2x plus 0y plus 9 equals to 0. वो कहता है यहाँ से हमने इसका solution निकालना है in two variables. तो अगर हम इसको sort out करें 0 into y तो 0 हो गया. Fine. और यहाँ पे हमारे पास 9 addition में है. Right hand side में ये subtraction में चला जाएगा. So x की value आ गई minus 9 by 2. और हमें इसके solution को two variables में express करना है. हमारे पास x की value तो आ गई minus 9 by 2. y की value के बारे में सोचना है. देखो y जो है it can be any real number. y कि जो मर्जी वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में फिट आउट कर दें, जब वो जीरो से मल्टीप्लाई होएगा तो वो जीरो ही बन जाएगा और एक्स की वैल्यू तो सेम रहेगी. दैट मींस जो पॉइंट आएगा, जो कोई भी सॉल्यूशन आएगा इस इक्वेशन का, वो हो जाएगा माइनस 9 बाय 2 कॉमा m. ऑप्शन नंबर ए इज द राइट वन. Question number 5. If c is equals to s plus 3t then the value of t, हमें c की वैल्यू दे रखी है s plus 3t और हमें s और c का numeric value भी दे रखा है.
सी एस 3/5 एंड एस एस 1/10। हमने वैल्यू निकालनी है टी की, तो हम ये वैल्यूज जो है फर्स्ट इक्वेशन में फिट आउट करते हैं, तो हमारे पास आ गया 3/5 इज इक्वल टू 1/10 प्लस 3t। तो नेक्स्ट लाइन में हमारे पास बन गया 3/5 माइनस 1/10। इसमें अगर हम एलसीएम लेते हैं तो ये बन जाएगा 6-1 इज इक्वल टू 3t। इसको सॉर्ट आउट करने पे हमारे पास आ गया 5/10 इज इक्वल टू 3t। 3 जो मल्टीप्लाई में है अगर हम लेफ्ट हैंड साइड पे ले आएंगे तो वो डिवीजन में आ जाएगा। 5 और 10 कट गए, यहाँ पे हमारे पास t की वैल्यू आ गई 1/6। दैट इज ऑप्शन नंबर बी इज द राइट वन। क्वेश्चन नंबर 6, द ग्राफ ऑफ द लीनियर इक्वेशन 2x + 3y इज इक्वल टू 6 कट्स द y एक्सिस एट द पॉइंट। कहते हैं लीनियर इक्वेशन आपको दी हुई है 2x + 3y इज इक्वल टू 6। ये लीनियर इक्वेशन का ग्राफ y एक्सिस को कब कट करेगा? जब वो y एक्सिस को कट करेगा तो नो डाउट वो पॉइंट हो जाएगा 0y। फाइन, ये पॉइंट हम अगर फर्स्ट इक्वेशन में फिट करते हैं तो ये बन गया 2 × 0 + 3y इज इक्वल टू 6। 2 × 0 = 0 प्लस 3y इज इक्वल टू 6। यहां से हमारे पास y की वैल्यू आ गई एज 2। तो वो जो पॉइंट है ना, वो हमारा बन गया 0.2। दैट इज ऑप्शन नंबर डी इज द राइट वन। क्वेश्चन नंबर 7, द इक्वेशन x इज इक्वल टू 7 इन टू वेरिएबल्स कैन बी रिटन एज। हमने ये जो इक्वेशन दे रखी है फर्स्ट, दैट इज x इज इक्वल टू 7, इसको टू वेरिएबल्स में एक्सप्रेस करना है। टू वेरिएबल्स में कोई भी इक्वेशन ऐसे रिप्रेजेंट होती है ax + by + c इज इक्वल टू 0। तो हम इसको जो फर्स्ट इक्वेशन है इसको ऐसे लिख सकते हैं हम 1x, इसमें y वाला नहीं है पोर्शन तो उसको लिख सकते हैं 0y, और जो 7 राइट हैंड साइड में प्लस में है अगर हम उसको लेफ्ट हैंड साइड में ले जाए तो वो माइनस में हो जाएगा। फाइन, और नेक्स्ट लाइन पे हमारे पास बन गया 1x + 0y इज इक्वल टू 7। सो ऑप्शन नंबर बी इज द राइट वन। क्वेश्चन नंबर 8, एनी पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस इज ऑफ द फॉर्म। हमने पॉइंट निकालना है जो एक्स एक्सिस के ऊपर होए। एक्स एक्सिस के ऊपर जब पॉइंट होएगा तो उसका वाई वाला पोर्शन, दैट मींस अब्सिस्सा और ऑर्डिनेट पोर्शंस होते हैं, तो ऑर्डिनेट 0 होएगा, सिर्फ अब्सिस्सा एग्जिस्ट करेगा, तो वो पॉइंट बन जाएगा x, 0। दैट इज ऑप्शन नंबर सी इज द राइट वन। क्वेश्चन नंबर 9, एनी पॉइंट ऑन द लाइन y इज इक्वल टू x इज ऑफ द फॉर्म। वो कहता हमारे पास जो लाइन है वो है y इज इक्वल टू x। हमने इसमें कोई भी पॉइंट निकालना है। देखो, जब हम x को 1 फिट करेंगे तो हमारे पास y भी 1 बन जाएगा। अगर हम x को 2 फिट करेंगे इस इक्वेशन में तो y भी 2 बन जाएगा। अगर हम x को -1 फिट करेंगे तो y भी -1 फिट हो जाएगा। दैट मींस जैसे जैसे हम x को फिट करते जा रहे हैं, लेट अस सपोज हमने x को a फिट करा तो y भी हमारा a बन जाएगा। तो पॉइंट जो है वो a, a की फॉर्म का होएगा। दैट मींस ऑप्शन नंबर a इज द राइट वन। क्वेश्चन नंबर 10, द इक्वेशन ऑफ एक्स एक्सिस इज ऑफ द फॉर्म। वो कहता है जो इक्वेशन होती है एक्स एक्सिस की वो किस फॉर्म की होती है। तो हमने इक्वेशन लिखनी है एक्स एक्सिस की। एक्स एक्सिस की एक प्रॉपर्टी होती है कि उसमें वाई वाला पोर्शन, दैट मीन्स ऑर्डिनेट जो है वो हमेशा 0 रहता है। दैट मीन्स वाई इज इक्वल टू 0। दैट इज ऑप्शन नंबर बी इज द राइट वन। Hope you like our video. Watch our next video for more MCQs of chapter number 4, linear equations and two variables. And do not forget to press the bell icon for latest notifications on our channel.